तो अस्सलाम वालेकुम गाइस। तो अभी सुबह सुबह का टाइम है, तो मैं अपने ना तोतों के लिए लेके आया हूँ छली और बाकी जानवरों के लिए लेके आया हूँ रोटी, क्योंकि बाकी सब रोटी बहुत शौक से खाते हैं। तो आपने कमेंट बताना कौन कौन अपने परिंदों को रोटी डालता है। तो अभी अंदर चलते हैं और इनको छली जाके डालते हैं। तो जैसे मैं अंदर आया, मैंने देखा डब्बों ने अपना सारा दाना गिराया था, अभी इसको भी उठाना है। तो ना मैंने यहाँ बैठ के ना यहाँ पर छली के 4 पीस किए, तो खरगोश भी भाग के आगे छली खाना शुरू हो गए। तो आइंदा से ना हम इनके लिए अलग छली लाएंगे, मुझे नहीं पता था ये छली भी खाते हैं। तो भी मैंने तोतों को जैसे ही छली डाली और हमारी रैबिट रोटी खाना शुरू हो गया। हमारे तोते टूट पड़े हैं छली पर, तो इन्हें अभी दाना भी डालना है, तो दाना भी डालते हैं। और मैंने ना सबको दाना डाल दिया, बस थोड़ी सी इनकी ना सफाई करने वाली रह गई। तो यहाँ से ना सारा गंद वगैरह उठाते हैं और बाहर लेके चलते हैं। और सुल्तान को भी मैंने ना बाहर ना रोटी डाल दी है और सारी मुर्गियों को भी।